पब्लिक की भर भर की डिमांड के कारण आज होने वाला फिर से दो ट्रैक्टर्स के बीच टोचन। एक तरफ है खुला सेट जॉन डीयर 5050D, तो दूसरे तरफ है अपना खुला सांड स्वराज 855 जो टोचन में अच्छी ट्रैक्टर्स की हालत खराब कर देता है। अगर आप जॉन डीयर को सपोर्ट करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके हैशटैग जॉन डीयर लिख दो कमेंट में, या तो हमारे स्वराज को सपोर्ट करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हैशटैग स्वराज लिख दो कमेंट में। तो अब हमारा टोचन स्टार्ट हो गया है। अरे भाई, खुला सेट जॉन डीयर ने तो स्वराज को खींच दिया, लेकिन मेरे भाई ये क्या हो रहा है? स्वराज ने तो आज फिर से साबित कर दिया।